टीम इंडिया के फैन हैं तो निराश होने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि पहले मैच में हार मिली तो क्या हुआ, अब भी 3 मौके बाकी है कि टीम इंडिया वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में अपनी जगह बना सके। स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं फॉलो द ब्लूज का एक बेहतरीन नया एपिसोड, एक ऐसा शो जो लाता है आपको आपके फेवरेट टीम इंडिया स्टार्स के और भी करीब। आज का शो है धमाकेदार, बहुत सारे अपडेट्स लाए हैं हम आपके लिए, पर करते हैं शो की शुरुआत, बताते हैं आपको आज के शो पर क्या है खास। कैप्टन्स कॉर्नर में कप्तान विराट ने कहा, दूसरे टेस्ट में लंबी पार्टनरशिप बनाने पर रहेगा फोकस। Future games is going to be long partnerships and not necessarily focus on getting 100 as individuals. Follow the Blues में देखेंगे उभरते ऑलराउंडर वॉशिंगटन सुंदर का सफेद जर्सी वाला अवतार। My plans also worked towards the batsmen and the batting in particular, I really enjoyed it. शो में देखिए ओपनर शुभमन गिल ने कैसे खेली फैंस की बाउंसर्स। Okay, more often than not, I try not to keep my room like that. But sometimes when you are spending 2 weeks or 3 weeks in the same room, it kind of gets messier. But not as messy as Rishabh's. Down memory lane में देखेंगे भारत के पहले टेस्ट मैच जीतने की कहानी। Got India its first victory. And it was the turnaround of Indian cricket is what they called it. 4 मैच की टेस्ट सीरीज में इंग्लैंड ने पहला टेस्ट जीत लिया, भारत को 227 रन से मिली शिकस्त। 430 पॉइंट्स के साथ टीम इंडिया आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप टेबल में नीचे खिसक कर 4th नंबर पर पहुंच गई है। आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में जगह बनाने के लिए कोहली एंड कंपनी को बचे 3 में से 2 मैच जीतने ही होंगे। भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जाने वाली 4 मैच की टेस्ट सीरीज में भले ही हमारे ब्लूज को तगड़ी शुरुआत न मिली हो, पर इस पहले मैच से निकली टीम इंडिया के लिए कई पॉजिटिव्स। क्या था कप्तान विराट कोहली का कहना टीम इंडिया के परफॉर्मेंस को लेकर, आइए कैप्टन्स कॉर्नर में सुने। The test probably shifted in their favor when we batted in the first inning because we were looking to bat long and we were not able to do that, and I don't think there was enough application shown by us as a batting unit, something that we take a lot of pride in. For us it's about trying to win a game of cricket, and if we need to play solid cricket, we should be able to do that as batsmen as well. Then the future games is going to be long partnerships and not necessarily focus on getting 100 as individuals. When you're playing 2 off-spinners, Kuldeep more or less becomes a similar kind of spinner taking the ball away. So you need variety in the bowling attack. We were quite clear on what we wanted to play, what combination we wanted to play. And there are no regrets whatsoever on that decision. And moving forward, we will think of combinations which brings us variety as a bowling attack, and not one-dimensional where the ball is only turning away from the bat. So these things are very important to understand. Ajinkya is, I've said this many a times in the past as well, along with Pujara, he is our most important test batsman, and he's going to continue to be. We believe in his abilities, we have believed in his abilities for a long time now, and he's an impact player. If you're talking about the MCG test, he stood up and he scored 100 when the team wanted it most. So, you know, you can look at number of innings and what happens from there on. Sir, two things in this situation is necessary that we, as a bowling unit, have not collectively good bowling. अगर आप फास्ट बॉलर्स और अश्विन की बात करें तो हाँ, हमने कंसिस्टेंट बॉलिंग करी, हमने अच्छे एरियाज में बॉलिंग करी 3 लोगों ने, बट आई थिंक बाकी वॉशी और शाहबाज भी अगर उतने ही इकोनॉमिकल स्पेल्स डालते तो प्रेशर ज़्यादा क्रिएट होता है, सिचुएशन और अलग हो सकती है, आपके 80-90-100 रन कम हो सकते हैं ऑपोजिशन के। पहले टेस्ट मैच के बाद बात करें भारत के दिग्गज बल्लेबाजों की तो नाम आता है वॉशिंगटन सुंदर का। वॉशिंगटन के 85 नॉट आउट ने भारत को इस मैच में जिंदा ही नहीं रखा,
फॉलो ऑन से भी बचाया। तो फॉलो द ब्लूज पर चलिए एक नजर डालते हैं वॉशिंगटन सुंदर के अब तक के सफर पर। कमाल का शॉट, कमाल का ये ड्राइव वॉशिंगटन सुंदर के बैट से। जबरदस्त शॉट, कैप में गेंद को धकेला है, चौका मारा है और 50 बटोरा है। दूसरा इनका टेस्ट मैच, दूसरा इनका अर्धशतक। इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट में भारतीय टीम को मिला नया बैटिंग हीरो। उभरते हुए गेंदबाज के तौर पर पहचान बना चुके वॉशिंगटन सुंदर ने नाबाद 85 रनों की पारी खेली। 21 साल के इस युवा खिलाड़ी के बल्ले से रन तब निकले जब पहली पारी में भारतीय टीम मुश्किल में थी। I think it was a fantastic exhibition of grit, determination, temperament and above all technique. Brisbane was excellent. Someone was gone to Australia as a net bowler to play against a quality bowling lineup in Brisbane at the Gabba, which is supposed to be one of the toughest wickets in world cricket for subcontinent batsmen. Shows that he's got the ability to counter quick bowlers and also play against a quality bowler in the form of Nathan Lyon. Even in Chennai, when he went out to bat, India were in a spot of bother. But the way he applied himself, the way he showed that he's got great ability to maneuver the ball, to play against the turn, with the turn, both on the front foot and back foot. And when England took the second new ball, he knew where his off stump was ready to leave the bouncers whenever Archer or Anderson bowled those bouncers at him. And then once he got his high in, he was able to capitalize. And I think the shot he played off Anderson down the ground for a six was probably the shot of the match for me. दूसरा टेस्ट मैच खेलने उतरे सुंदर के इस प्रदर्शन ने कई लोगों को उनका कायल बना दिया है। इस युवा ऑलराउंडर ने इसी साल जनवरी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ गाबा में टेस्ट डेब्यू किया था रविचंद्रन अश्विन के इंजरी रिप्लेसमेंट के तौर पर। I think this will be the best match I've played in my life so far and also in the years to come because test match debut and winning at the Gabba and getting a 50 also 3 wickets especially in the first innings. I think everything went really well for me. Brisbane test mein series daav par thi. सुंदर ने अपने जोड़ीदार शार्दुल ठाकुर के साथ मिलकर पहली इनिंग में भारतीय पारी को संभाला। इसी पार्टनरशिप की बदौलत 186 रन पर 6 विकेट गवा चुकी टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया से पहली पारी की लीड को कम करने में सफल हो पाई। चेन्नई में भी जब सुंदर पिच पर पहुंचे तो टीम इंडिया संकट में थी। 7वें विकेट के लिए सुंदर और अश्विन के बीच 80 रन की साझेदारी हुई। इस दौरान सुंदर का टैलेंट और टेम्परामेंट दोनों ही कमाल के दिखे। दूसरा इनका टेस्ट मैच, दूसरा इनका अर्धशतक। हाफ रन फॉर वॉशिंगटन। अपनी पहली टेस्ट सेंचुरी से महज 15 रन दूर खड़े वॉशिंगटन सुंदर को दूसरे एंड पर ऐसा कोई पार्टनर नहीं मिला जो पिच पर डटा रहे। To be honest, I've always felt I had skills in my red ball cricket as well. Because I've played a lot of them growing up in my cricketing career, and yes, red ball definitely has got a lot of fun, and as you said, I was there for like more than a month, just preparing. I was just working a lot on my fitness. I was just trying to hit the nets every time, and get a bit of batting and bowl to whoever wants to bat against me, and I think I did. Enjoy those one and a half months that I was there before I played the Gabba test, and I felt that was a pure opportunity for me to get better with my skill levels and also in my fitness levels. सफेद जर्सी में वॉशिंगटन सुंदर की शुरुआत देख फैंस एक लंबे टेस्ट करियर की कल्पना तो कर ही सकते हैं। चेन्नई में खेले गए मैच के पहले दो दिनों के हाइलाइट्स की हम बात करें तो बात आती है इंग्लैंड के धमाकेदार बल्लेबाजी की और स्टंप माइक पर ऋषभ पंत के धमाकेदार टिप्पणियों की। ऋषभ पंत ने अपने ही अंदाज में प्लेयर्स को किया मोटिवेट और फैंस को किया एंटरटेन। तो चलिए पहले मैच में ऋषभ पंत के सफर पर डालते हैं एक नजर। चेन्नई में पहला टेस्ट भारत के लिए मुश्किल रहा। पहली पारी में ही इंग्लिश बल्लेबाजों ने रनों का अंबार लगा दिया। 100वें टेस्ट मैच में लगा दिया है शतक का सैल्यूट। नाम है इस खिलाड़ी का जो रूट।
मगर इंग्लैंड और गर्मी दोनों मिलकर भी ऋषभ पंत का फोकस नहीं तोड़ पाए। बॉलिंग ऐश भाई, इधर से सीधा जाएगा तो दिक्कत पाएगा, पत्ते पे डालना ही नहीं है इनको, अलग अलग डालो। पंत पूरे मैच में टीम का मनोबल बढ़ाते दिखे, ना सिर्फ अपने बल्ले के प्रदर्शन से बल्कि विकेट कीपिंग के दौरान भी बेहद एक्टिव दिखे। बॉल बनाना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा भाइयों, चलो यार। जबान के महारथी ऋषभ गाना भी बखूबी गाते हैं। वॉशिंगटन सुंदर पर पंत की ये धुन मैदान पर सभी को गुदगुदा गई। चलो, मेरा नाम है वॉशिंगटन, मेरे को जाना है डीसी। सोशल मीडिया पर भी पंत छाए रहे। साफ है कि फैंस इस एनर्जेटिक कीपर को और सुनना चाहते हैं। इन सब के बीच पंत का फोकस भी टूटा। पहली पारी में गवाया ये मौका फैंस आसानी से नहीं भूलेंगे। आसान सा ये मौका छटक गया ऋषभ पंत के हाथ से, चारों खाने चित किया रविचंद्रन अश्विन ने। हालांकि दूसरी पारी में पंत ने बेहतर परफॉर्म किया और मिला मौका नहीं गवाया। फील और आउट, पारी किनारा लगा है। शुभमन गिल ने जब से टेस्ट क्रिकेट में किया है अपना डेब्यू, तब से करते आ रहे हैं फैंस और एक्सपर्ट्स को इम्प्रेस। चेन्नई में खेले गए मैच के पहले इनिंग्स में तो शुभमन शांत रहे, पर दूसरे इनिंग्स में सबका दिल जीत लिया एक शानदार अर्धशतक जड़ने के बाद। तो हमने तैयार की एक स्पेशलिस्ट बोलिंग अटैक और देखना चाहा कि इसका सामना कैसे करते हैं गिल। वही हमारे साथ है बॉयज विद द लुक्स टू किल, बैटिंग टू थ्रिल, जम गए सबके दिलों में शुभमन गिल। शुभ एक दिन है कहाँ शुभमन, ये सारे एक जैसे लग रहे हैं यंग एडल्ट्स। देयर ही इज, बड़ा मुश्किल हो गया मेरे को स्क्रीन पे शुभमन गिल को ढूंढना, सारे एक जैसे लग रहे हैं। ये हमारे जो यंग एडल्ट्स हैं आपके बहुत बड़े फैंस हैं, आपके लिए कुछ सवाल लेके आए हैं। हूज गॉट द फर्स्ट क्वेश्चन, इज इट यू आर्यन? यप। Hi Shipman, I'm Aryan. My question is, we've heard that Yuvraj Singh is your mentor. What advice has Yuvraj Singh given you? What have you learned from him and how was it working with him? It was great working with him. So I worked with him for a couple of months in June and July. So we were basically, he was preparing me for the Australia tour. We had IPL after that, but he was like, no, Australia tour would be, it would be like a huge thing for you, and he felt that I'll get an opportunity there, and he was basically preparing me for the short pitch deliveries, and he thought if I don't have any fear within me about the short balls, then it's really difficult for the bowlers. Next question, Anya. My question is, who was your role model while growing up? आप किसके जैसे बनना चाहते थे बड़े होके? So I think the reason why I started playing cricket was Sachin sir, because my father was a huge, huge fan of Sachin sir. So he was the reason why I started playing cricket. And obviously he was my role model when I started watching cricket when I was growing up. And once he retired, I loved watching Virat Kohli. You know, the way he used to take the game on, I loved watching it. So these two players were my role models. Okay, Aditya. I just want to ask you, we saw Rishabh Pant's room in Australia. Do you keep your room like that? And how do you spend time in the bio bubble? Okay. More often than not, I try not to keep my room like that. But sometimes when you're spending 2 weeks or 3 weeks in the same room, it kind of gets messier. But not as messy as Rishabh's. He carries like 8 to 9 suitcases. He is really messy. But in bio bubble we have like some games in our team room. We play table tennis, or we have sometimes have badminton or snooker or pool. So that's how we spend a lot of our time in the bio bubble. Okay, Ishan. What is the best advice you've received in your life? I think the best advice that I have received was from Rahul sir. He once told me to express my game the way I play, don't try to be anyone else, just play the way you want to play. Follow the Blues पर वक्त हो गया है अब एक छोटे से ब्रेक का, पर आप कहीं मत जाइएगा क्योंकि ब्रेक के बाद मस्ती और मजा जारी रहेगा. Stay tuned. Feel blessed that I participated in a match
which turned, you know, which got India its first victory, and it was the turnaround of Indian cricket, is what they called it. स्वागत है आपका एक बार फिर से. आप देख रहे हैं फॉलो द ब्लूज, एक ऐसा शो जो लाता है आपको आपके फेवरेट टीम इंडिया स्टार्स के और भी करीब. वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल तक की रेस बन गई है और भी रोमांचक. क्यों? क्योंकि टीम इंडिया के पास अब है 3 और मौके इस फाइनल में अपनी जगह पक्की करने के लिए. पहला टेस्ट मैच तो रहा इंग्लैंड के नाम और दूसरा मैच शुरू होगा 13 फरवरी से चेन्नई में. पर इस मैच से पहले कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन पर रहेगी कप्तान विराट कोहली की नजर, आइए जानते हैं. टेस्ट सीरीज में पहली जीत अपने नाम कर चुकी इंग्लैंड से पार पाने के लिए टीम इंडिया को और दम लगाना होगा. चेन्नई में सीरीज का दूसरा टेस्ट आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिहाज से बेहद अहम होगा. 4 मैच की टेस्ट सीरीज में बचे 3 मैचों में से भारत को कम से कम 2 जीतने होंगे. एक और हार टीम इंडिया के फाइनल की उम्मीदों पर पानी फेर सकता है. 13 फरवरी को मैदान में उतरने से पहले कुछ और सवालों के जवाब टीम इंडिया को खोजने होंगे. सबसे पहला, इंग्लैंड के बल्लेबाजों को स्वीप खेलने से कैसे रोका जाए. चेन्नई की पिच पर इंग्लिश बल्लेबाजों ने स्वीप और रिवर्स स्वीप दोनों बखूबी खेला, खासकर शाहबाज नदीम और वॉशिंगटन सुंदर के खिलाफ. I feel I was trying to bowl on the rough outside the offside the off stump, but I felt he was trying to counter attack me by playing reverse sweep or scoring any attacking shot. So I feel little bit change my line and length, but I was thinking just to bowl from round the wicket and maybe try and get him out. दूसरे टेस्ट में रोहित और रहाणे दोनों के बल्लों से रन निकले. रोहित और रहाणे पहले टेस्ट की दोनों पारियों में जल्दी पवेलियन लौट गए थे. दंग रह गए होंगे अजिंक्य रहाणे और सभी फैंस. इस समय हर चीज इंग्लैंड के पक्ष में जाती हुई. हालांकि दूसरी पारी में दोनों ही बल्लेबाज अच्छी गेंद के शिकार हुए. दूसरे टेस्ट में चुनौती बड़ी है तो जाहिर है दोनों अनुभवी चैंपियन बल्लेबाजों पर जिम्मेदारी भी ज्यादा होगी. लेकिन यहां पर कोई संदेह नहीं, जेम्स एंडरसन. फील्डिंग में भी टीम इंडिया को ज्यादा चुस्त दुरुस्त रहने की जरूरत है. पहले टेस्ट में टीम इंडिया ने कई मौके गवाए और मिसफील्ड भी कई देखने को मिले. गेंदबाज भी कई बार गेंद पर कंट्रोल खोते नजर आए और इंग्लैंड को नो बॉल के गिफ्ट मिलते रहे. पहले टेस्ट में भारतीय गेंदबाजों ने 27 नो बॉल फेंकी, जिसमें शाहबाज नदीम ने 1/3 यानी 9 नो बॉल डाली. देखिए, सबसे पहले तो नो बॉल की अगर आप बात करें तो वो तो अनएक्सेप्टेबल है. और ऐसा नहीं है कि केवल एक ही गेंदबाज ने नो बॉल करी, हर गेंदबाज ने नो बॉल करी है और पैर उनके काफ़ी आगे गए, जो होना नहीं चाहिए. तो उम्मीद करते हैं वैसा दूसरे टेस्ट मैच में नहीं होगा. अब जब आप प्रैक्टिस करेंगे वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि प्रैक्टिस में भी आपके जो है नो बॉल होनी नहीं चाहिए. आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल की सीट दांव पर है. अब टीम इंडिया को दूसरा टेस्ट जीतने के लिए हर डिपार्टमेंट में बेहतर खेल दिखाना होगा. 10 फरवरी 1952, वो दिन जब टीम इंडिया ने जीता अपना सबसे पहला टेस्ट मैच. चेन्नई के मैदान पर इंग्लैंड को एक इनिंग्स और 8 विकेट से हराकर टीम इंडिया ने दर्ज की अपनी सबसे पहली टेस्ट जीत. तो चलिए उसी जीत की यादें करते हैं ताजा सीडी गोपीनाथ के संग, जो थे इस ऐतिहासिक टीम इंडिया का हिस्सा. ये चेपॉक स्टेडियम भारत की कई यादगार जीत का गवाह रहा है. फिर चाहे बाद साल 1998 और 2001 में दमदार ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीत की हो, या फिर 2008 में इंग्लैंड के खिलाफ मैच में अपना दूसरा सबसे बड़ा स्कोर चेस करने की हो, लेकिन सबसे खास है टेस्ट क्रिकेट में भारत की पहली ऐतिहासिक टेस्ट जीत, जो उसे मिली थी साल 1952 में इंग्लैंड के खिलाफ.
भारत ने 1932 में टेस्ट खेलना शुरू किया, लेकिन पहली जीत का स्वाद चखने के लिए उसे करीब 20 साल का लंबा इंतजार करना पड़ा। 1952 में इंग्लैंड भारत के दौरे पर आई। 5 टेस्ट मैच की सीरीज में भारत 1-0 से पीछे थे और कप्तान विजय हजारे की टीम को सीरीज का आखिरी टेस्ट मद्रास में खेलना था, जिसे अब चेन्नई कहा जाता है। All the players stayed in different homes of local people who could afford to have a guest or get two guests or whatever. So the team never stayed together. So there was no discussion or strategy of how are you going to beat England. सीरीज के इस निर्णायक मैच में इंग्लैंड के कप्तान डोनाल्ड कार ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। इंग्लैंड बैटेड फर्स्ट, मेड अबाउट 250 और 260 रन्स, एंड देन वी बैटेड नेक्स्ट एंड वी हैड अ मेड अ गुड स्कोर। पंकज रॉय मेड 100 एज एन ओपनर। ऑन द फोर्थ डे बाय द टाइम आई केम इनटू बैट, आई वाज बैटिंग number 8. Umriga was batting at the time. He must have been 50 or 60 or something. And he and I at 6 down had almost a 100 run partnership. लेकिन भारत के विनू मांकड़ की स्पिन ने पहली पारी में 55 रन पर 8 विकेट लिए। विनू मांकड़ was certainly a very good bowler. And had tremendous control where he was bowling, what he was doing. I remember in that particular match, I was fielding at mid off or something when Vinu was bowling, and about second third ball, he told me to move the other side by 5 yards or something, and I moved there. The next ball was a catch straight to my hands, so he knew where that ball will come. इस जीत के नायकों में से सिर्फ 90 साल के कोयंबतराव गोपीनाथ अभी जिंदा हैं। साफ है कि 1952 की ये जीत सिर्फ भारतीय क्रिकेटर्स के लिए नहीं, हर हिंदुस्तानी के लिए किसी सुनहरी याद से कम नहीं है। I cherish that victory. I cherish and I feel blessed that I participated in a match which turned, which got India its first victory, and it was the turnaround of Indian cricket, is what they called it. फॉलो द ब्लूज के इस एपिसोड में हमारे पास है आपके लिए सिर्फ इतना ही। हमेशा की तरह ट्वीट करना ना भूलें यूजिंग हैशटैग फॉलो द ब्लूज, और हमें बताइए कि आपको ये शो कैसा लगा। टीम इंडिया के लिए बधाइयां भी भेजिए, क्योंकि 13 फरवरी से शुरू होने वाला है दूसरा टेस्ट मैच, जहां पर कुछ लकी फैंस को मिलेगा मौका स्टेडियम जाकर उनके फेवरेट ब्लूज को लाइव चीयर करने का। तो जाते जाते आइए सुनते हैं उन्हीं में से कुछ फैंस के एक्साइटमेंट के बारे में। Very excited. We are waiting for more than 1 year cricket happening in Chennai. It's a very happy moment for us, and especially 2 tests are happening here, so it is a very great moment for us. Definitely the 50% of the fans are allowed in Chennai Chef Park ground. So totally Indian cricket fans are so happy. I'm so excited to watch India-England series in Sehwag Stadium. When we see and when we talk about Sehwag, so mainly we talk about the spinner, because this particular condition suits the spinner. That too our home guys, Washington, Sundar and Ashwin in the squad, that too they are in the playing 11. So that will definitely be additional value to Team India. I expect them to perform very well in the series.